तो आज का हमारा 9 डेज का चैलेंज कंप्लीट हो गया है फास्टिंग का। तो मैं आ गया हूँ भंडारे में प्रसाद ग्रहण करने। तो मैं भी लाइन में लग जाता हूँ और बैठ जाता हूँ। तो हम हमारी पत्तल लगवा लेते हैं। भंडारे के खाने में था काजू और पनीर की सब्जी, फिर भजिए, पूरी, सूखे आलू की सब्जी और खीर। अब 9 दिनों के बाद हम आज कुछ मसालेदार खाने वाले हैं और मैं पहली बाइट लेते ही बस हो ही जाता हूँ। बस एक एक करके हम सभी व्यंजनों का लाभ लेते हैं और सही में हर एक निवाले के साथ ऐसा लग रहा था आंसू ही निकल आएंगे। बहुत खुशी मिल रही थी भंडारे का मसालेदार खाना खाकर इतने टाइम बाद। हम सारा खाना खत्म करके अपनी पत्तल को डस्टबिन में डाल देते हैं। तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो हमारे 200 सब्सक्राइबर पूरे करने के लिए। मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में। बाय।